हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में आपने अभी तक सुना नहीं होगा। उस ऐप में क्या होता है दोस्तों, जैसे कि आपके पहले फ़ोन पर अगर कोई का भी कॉल आवे तो पहले सादा सिंपल लोगो रहता था, ओनली सिर्फ रिंगटोन बजती थी। पर अभी ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर अभी इस ऐप में ऐसा है, जैसे आपके फ़ोन पर किसी का कॉल आता है तो वीडियो सॉन्ग चलता हुआ दिखाई देगा आपको, वीडियो सॉन्ग चलेगा। तो आइए हम उस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पर हमको सर्च मारना होगा लव वीडियो। तो देखिए ये रहा। तो इस ऐप का इस प्रकार का लोगो है। तो दोस्तों इस प्रकार लोगो देखिए, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर हम डाउनलोड कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया। 2 मिनट की दोस्तों अभी इंस्टॉल होने में लगेगा। और यहाँ पर देखिए ये ओपन हो चुका है। तो चलिए हम ओपन कर लेते हैं। इस प्रकार का इंटरफेस आएगा ओपन होते ही। सबसे पहले हमको इसको परमिशन देनी होगी दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे भी और को करना पड़ेगा। तो देखिए फिर यहाँ पर भी परमिशन देनी पड़ेगी दोस्तों इसको। ये देखिए दे दी हमने। अब क्या दोस्तों, अगर आपको दूसरा बैकग्राउंड रखना है, जैसे बैकग्राउंड देखिए दोस्तों, यहाँ पर कई प्रकार के बैकग्राउंड है। जैसे कि अपने ये रख लेते हैं और ब्लैक वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों कई सारी वीडियो, अगर आपका पसंद इसमें से ना आए तो अपनी गैलरी में से पसंद कर सकते हैं। तो दोस्तों इधर इसको प्रीव्यू करते हैं। मैंने जाने इश्क की गली, बस तेरी आहटें मिली। मैंने चाहूँ ना तुझे, पर मेरी एक ना चली इश्क।